हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग विश्व भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। उससे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड बटन से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह से वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? दोस्तों काफ़ी आसान क्वेश्चन है, ये आप जानते होंगे। तो वो है मेरियाना ट्रेंच। ठीक है, इसे मेरियाना गर्त भी बोला जाता है, जो प्रशांत महासागर में स्थित है। तो इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो दोस्तों यूरोप में ये नदी स्थित है, जिसका नाम जो है राइन नदी है। ये जो है जर्मनी, दक्षिणी स्विट्जरलैंड, आल्प्स, इन देशों के बीच जो है, और भी देश हैं, उनके बीच जो है व्यापारिक संबंध के लिए उपयोग की जाती है। तो ये जो है सब व्यस्त व्यापारिक नदी में से सबसे बड़ा है। तो बोला जाता है कि विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो वह है राइन नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में चाय का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो दोस्तों चाय के उत्पादन की बात आती है तो हम लोग जानते हैं कि चीन जो है विश्व में सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चीन। तो इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य जिसकी लंबाई जो है 1600 किलोमीटर है, वो है गुजरात। यानी गुजरात के तट रेखा की लंबाई जो है 1600 किलोमीटर लगभग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? दोस्तों वो है ग्रीनलैंड, जो उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर के बीच स्थित है। इसे भी आपको याद रखना है कि ग्रीनलैंड कहाँ स्थित है। तो दोस्तों उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर के बीच स्थित है। ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है वो राजस्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है? तो वो सूर्य है। ठीक है दोस्तों, जो लगभग 15 किलोमीटर दूर है पृथ्वी से। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो कोचीन को अरब सागर की रानी कहा जाता है। तो इसे आपको याद रखना है। अरेबियन सी की जो क्वीन है वो कोचीन को कहा जाता है। भारत का क्षेत्रफल पूरे विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो वो है 2.4%, यानी 2.4%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा राजमार्ग कौन सा है? तो दोस्तों नेशनल हाईवे नंबर 7 जो है वो भारत का सबसे लंबा राजमार्ग है। तो इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? तो अवसादी चट्टानों में खनिज तेल एवं कोयला पाया जाता है। जिन अवसाद के मिलने से जो है लाखों वर्ष बाद जो है अवसादों के जमने से ये चट्टान बनते हैं और इनमें ही जो है खनिज तेल एवं कोयला का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो वह है कर्नाटक। कर्नाटक में ही जो है भारत में सबसे ज़्यादा रेशम का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है? तो दोस्तों काफ़ी आसान क्वेश्चन है, मुंबई को भारत में सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है। तो मुंबई जो है भारत में सूती वस्त्र की राजधानी के नाम से जाना जाता है। तो इसे आपको याद रखना है। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो गोविंद बल्लभ पंत सागर झील जो है भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुंचने वाला व्यक्ति कौन था? तो रॉबर्ट पियरी जो है उत्तरी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुंचने वाला व्यक्ति बना। तो रॉबर्ट पियरी, ये आपको नाम याद रखना है। रॉबर्ट पियरी जो है उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला सर्वप्रथम व्यक्ति था। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बैकाल झील जो है विश्व की सबसे गहरी झील है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? जोग या गोडसप्पा, जो कर्नाटक में स्थित है, ये जो है भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात यानी वाटरफॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे गर्म जगह कौन सी है? तो जैसलमेर जो है राजस्थान में है, वो भारत में सबसे गर्म जगह है। तो इसे भी आपको याद रखना है। और सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है भारत में वो मौसिन राम में होती है। ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो कावेरी नदी को भारत में दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यह दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। विश्व में कौन सा देश केले का उत्पादन सबसे ज़्यादा करता है? तो दोस्तों और कोई नहीं, भारत जो है अपना भारत देश विश्व में सबसे ज़्यादा केले का उत्पादन करता है। कर्क रेखा भारत में कितने राज्यों से होकर गुजरती है? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कर्क रेखा जो है भारत में 8 राज्यों से होकर गुजरती है, जो है मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं झारखंड। इन 8 राज्यों से जो है कर्क रेखा भारत में गुजरती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो टिग्रिस नदी के किनारे बगदाद जो है स्थित है। इराक की राजधानी बगदाद जो है वो दोस्तों टिग्रिस नदी के किनारे स्थित है।
लाल सागर का भूमध्य तथा भूमध्य सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? तो स्वेज नहर जो है लाल तथा भूमध्य सागर को आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग में जल भाग का विस्तार है, जल क्षेत्र का विस्तार है? तो 71% पर जो है पृथ्वी में जल क्षेत्र है, तो इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है, कहाँ पर स्थित है? तो तिब्बत का पठार, जो तिब्बत यानी चीन में स्थित है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार, तो इसे आपको याद रखना है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन दोस्तों जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। आशा करते हैं कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह से वीडियोस लाता रहता हूँ।